जी आपसे कहा हमारी एक और नई वीडियो के अंदर। तो कैसे हो आप लोग? आई होप सभी राम भाई सारे भाई ना भाई नहा धो का हो लिए रेडी। टीम अपनी सारी तैयार है और भाई नीसू भाई के घर जाने लग रहे। और भाई वहाँ आता है जा रहे हैं आज फरीदाबाद। जो अनूप भाई ने ट्रैक्टर लिया था उसके पिछले वाले टायर है जो उनके स्पेसर लेने हैं अपने जॉन डियर एजेंसी से। पहले एजेंसी में चलते हैं, वहाँ मिल गए ठीक है, नहीं मिले तो भाई प्रवीण के पास भी जाना पड़ सका है। तो पहले ट्राई करते हैं, जड़े तक कोशिश है मिल जाएंगे एजेंसी में। जो मुर्गाड ऊपर उठाते हैं ना उनमें स्पेसर डलते हैं, क्योंकि टायर में मुर्गाड नहीं अड़ेगा। वो लेके चल रहे हैं फरीदाबाद और मैं टायर है जो अनूप भाई के मैं फिट करके आते हैं, क्योंकि भाई काफ़ी दिन हुए ट्रैक्टर गया हुआ आया। अपने यहाँ से लिया था मास्टर जी ने। और बने रही हुई वीडियो में एंड तक और सारी चीज़ देखने को मिलेंगी। लो भाई गाड़ी निकाल ली बाहर, गाड़ी का लग रही भाई, वॉशिंग वॉशिंग होगा कंप्लीट हो रही थोड़ी। लो भाई एजेंसी में आ गया एक बार स्पेसर देखते हैं या मिलते हैं, अगर ना मिलते हैं जो नहीं मिले तो प्रवीण के पास जाना पड़ेगा। देखते हैं एक बार एजेंसी में है जॉन डियर वाली में। या किसी और भाई आलू पाड़न की है या सोनू बोस। लो भाई ट्रैक्टर एक थे घर। लो भाई स्पेशल ले लिया दोनों, देखो ये रे। अब जा रहे हैं हमको लेकर ना फरीदाबाद। लो भाई गुट्टी और स्पेशल रख लिया जो लिया एजेंसी से। तब जा रहे हैं लेकर इनको फरीदाबाद, वहाँ फिट हो गए हैं। लो भाई गाड़ी रास्ते में रोक लिया है, थोड़ा खाने पीने का लेते हैं। सोनू ने मिठाई पसंद है, मीठा ले वो मीठा चेक कर रहे हैं कि लेना। ले लिए 2-3 बिस्कुट। देखो भाई बाहर की ऊँट की सवारी हो रही। गचूट गचूट का मालिक यहाँ खाना पीना चल रहा है। लो भाई पहुंच गए थे भाई मास्टर जी के पास। अगले तो गाल दी, पिछले बाकी है। जबरदस्त टायर लग जाएगा एक नंबर। कल ना पीछे ऐसे बना देंगे जबरदस्त भाई। सच बता रहा हूँ मजा ही आ गया। अभी तो आएगा भाई मजा। अभी तो अब आगे तो उठूंगा भाई ना। लो भाई पिछले आए रखे हैं, देखो आगे से काफ़ी इंज हो रहा। इनको स्पेसर ले आए हैं, स्पेसर डाल देंगे इनमें। कल करते हैं चेंज। ये पुरानी ओल्ड बुलेट देखो। कल कर देना सिस्टम है, बाकी नाम भी भाई सिस्टम है। अपने मुंह से ज़्यादा सिस्टम निकलता है, नाम भी सिस्टम है। आगे से तगड़ा हो रहा भाई देखो। जो गैस के आए थे नहीं वहाँ रखे हैं यहाँ। तो भाई अपनी गाड़ी खड़ी है, उरली साइड देखो 007 और परली साइड 004 अनु भाई की। और घर पर पहुंच चुके मॉर्निंग में देखो। गाड़ी का नंबर देख के पहचान। यो भाई मिला था मॉर्निंग में सुबह देखो। लो भाई अपनी टीम सारी रेडी है देखो। अनूप भाई के जो सागर भाई रहा अपने पास आया हो टीप पड़ गई। दोनों गाड़ी अपनी में खड़ी भाई और टेम्पो आ गया। ओ यो क्यों है दूध वाला भी आ रहा साथ में। कदे पलटा मार जाओ। बड़ा गियर लगा दिया भाई।
का फुल है। पूरा ही मैं लो भाई टैक्सी करते हैं प्यारी चार डाल दे हुई है पिछले वाले 7 नंबर तो बेहतर कर लेगा आगे से टीम अपनी रेडी है। लो भाई ट्रैक्टर स्टार्ट कर दिया सुबह सुबह मॉर्निंग में। यहाँ थोड़ी क्वालिटी क्या हटाती है, अंधेरा है थोड़ा, वहाँ चलते हैं ट्रैक्टर को लेकर पीछे, वहाँ थोड़ा रोशनी ज़्यादा है। बैठ लिया सब चैन ड्राइविंग पर। देखो भाई अब क्या दिख रहा, थोड़ी देर बाद जरा जरते से टायर निकाल देंगे तो लूज हो जाएंगे। ये तो वहाँ रोशनी वाले चलते हैं भाई, वहाँ थोड़ी क्वालिटी ज़्यादा आ जाएगी वीडियो की, आप सभी ना अच्छा दिखेगा। देखो ये टायर बम्बू वाट 700 नंबर, यहाँ फिट हो जाएंगे थोड़ी देर में। अब लुक चेक करो, बाद में देखिए इसकी लुक आर पार की हो जाएगी भाई। देखो लो भाई रोशनी में लिया है ट्रैक्टर को, यहाँ खोल लगे टायर इसके। देखो जो लूज हो रहा है सलेंसर, नट लूज हो जाएगा, नट भी टाइट हो जाएगा। कुछ काढ़ा करना पड़ेगा एक नंबर बाकी नंबर भाई खड़े जरा जरा ना दूर खोल लोगे खींच के बोल दिया। लो भाई टंकी खोल दिया, टंकी उतारने की हो लिया तैयारी। अब जरा जरा बाजेगी, गोटी लग कर रेडी है। देखो टायर खोलने लग गए। देखो नट हो गए सारे दिए, खोल दिए और आगे पीछे बुट के लगा दिए। लो भाई टायर निकाल दिया बाहर, तो इसको ऊपर उठा के 700 नंबर डाल देंगे। देखो कटो रखा गीत गाऊं चढ़ाने को रे भाई ऊपर उठने बोल दे एक कली। हां आगे करता हां भाई जाना तो भाई आगे कर ओ भाई अरे रुक जा हमने बड़ा कड़ा तो डबल दिखा नहीं जड्डा इसका क्या मतलब है जड्डा टकरा को उल्टा नहीं आएगा इधर मतलब दम साहब गुरु भाई लो भाई बोल्ट खोल दिया मुर्गाड का, मुर्गाड उतार देंगे हम। कितने दिन हो गए काम कर देना बिजनेस कितने दिन हो गया अपना पुराना 6 साल हो गए तो ला दिए 2.5-3 लाख तो लॉकडाउन ये बढ़िया है। लो भैया पाइप नहीं निकल रही, तेल वाली जड्डे में अगड़ रही है, गर्म पानी गिर रहा है, गर्म पानी इसके साथ देखते निकलेगी। नीचे गिल्ला होने के वास्ते टप रख दिया। पत्ती खोलने लग रहे साइड। अरे 1 घंटे में आ जाएगी। लो भाई टंकी तो उतार दी, मुर्गाड़ और ऊपर उठा दी।
पाइप खाली कोई ले कान में झटका आपका झटका बता दिया ये था भाई ऊपर दे सारे यार तो मशीन में चल दे अच्छा चल रहा है इन्हें तो गोटी भी लेते हैं काम चले हाँ फिर गोटी मास्टर जी वो टूल नहीं है ना टूल दबाना पड़ेगा हाँ टूल तो भाई टूल लगाना पड़ेगा अब तो कभी भी ले आया मैं साथ लेकर अपना सिस्टम सारा तो बैटरी चार्ज लगाने की भूल गई ना वो है अपने घर में। बैटरी का काम नहीं है कुछ बस है जगह था बता आ गया चल लो भाई लगा दिया गुटका लेवल बना दे इसका सीधा देख पीछे चने मुर्गा हाँ उधर जो तो नहीं करता ये सीख रहे हैं देख कर नहीं जाएगा हाँ हूँ बता रहा फिर मैं भी लो परला मुर्गाड़ हो गया फिर लो खोल के इस मोड़ से पेस्टर रख देंगे फिर इसको वापस टाइट कर देंगे और बड़ी नल्ला पता कौन भांगा लगा यार अंदर क्या खोल बेटा ना गोटी रोटी ਨੂੰ ਦੇਖ ਲੈਂਦੇ ਰਹੇ ਵੈਸਾ यार वादरी ऊपर लो भाई इसमें से पेट्रोल डाल दिया पत्ती टाइट कर दी अब आ गया बारी बड़े टायर हो गई देखो हमारे सिस्टम हैंग कर देंगे भाई अरे बता दे मास्टर जी क्या दिक्कत आ ये निकाल दिए टंकी रखी 700 नंबर बर्थडे बम्बू घाट वहाँ टाइट हो जाएंगे 16/9/28 के निकाल दिया बाहर बस ये टायर रह रहे सुनो ना और भी होगा कुछ टायर डाल देंगे फिर टंकी वापस फिट कर देंगे टायर का काम है उन भैया का जरा का ये रखी लो भाई बीच में बिजली बाज गई थी बिजली की होगी का भी सारा काम कर रहे हैं बिजली कर दिया पर बंद तुरंत होगी मशीन चल लो वहाँ भाई आ रहे तो कितने आ रहे लो भाई ये भाई आ रहे सारे गद्दार से हैकर को वीडियो में हाँ हाँ आसु पंडित का भाई हैं ये गजानो तो मेरे कौन है हो क्या नाम है इसका बबासु आसु भाई वसली चल इसकी वर्षल ਜਿਹੜੀ ਫਿਟਿੰਗ ਆਂਦੀ ਸੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਉਹ ਤਾਂ ਬਾਈ ਕਿਉਂ ਹੈ ਨਹੀਂ 0 काम कर रही हो वायरिंग का भी हो ਆਏ ਤੇਰੂ ਹੈ ਬਾਹਰ ਤਾਂ ਲੈਣ ਮਗਾ ਦੂਰ पुण्य था है निकल रहे ਆ ਜਾਈ ਨੇ ਦੇਣਗੇ देने की चीज है यार ਚੱਲ ਲੈ ਲੈ लो वाइट टायर करते हैं राम तो आओ भाई हो मन्ना आओ थोड़ी सी आ रही
जीरो के मीटर सब चल जाएगा, जीरो के भाव इसमें होने कितनी है 10 तक है 20 अभी तो हमने 30 घंटे दिए पानी का करना मिसाल हवा करते हैं भाई क्या कर रहे हैं ना और जाएगा जाने चिल्ला आवा कदी भाई क्या करते हो इसका जा खा दो भाई पाम दे ला इसके बराबर में टेक ना हां एक ले लो इना ला जैक ना लाई भी इसका ठाक ला दिया आ जाओ बात है खा देगा पूरे ने बोल्ट ला दिया भाई। बेटा घुमा में जाके ना अरे जाके ना घुमा लेना ला ले घनी छोटी हो जाएगी। वहां जाके आके का पावर लो भाई दूसरा जैक लगा दिया, दूसरा जैक लगा के यो इसके और ऊपर उठ जाएगा यो। ले लिया सीख भी लो पनीर बदलनी पड़ती है टापनी तो छोड़ इसकी और टापनी छोड़ ये तो पूरा पुलिस में है हां इना छेड़ा नहीं गया ये उरण ना साहब ट्रैक्टर तो पर ना पहिया ना करते एक बार वो सिस्टम इस पर की बात नहीं ये अपन अच्छा पूरा सिस्टम ठीक है ये लो भाई दूसरा टायर आ चुका है, इसको फिट कर दिया, उर्ला फिट कर दिया है, परला और कर दिया। जैक ऊपर उठने लग रहा है, जैक ऊपर उठ का जब हो जाएगा यो। लो भाई दोनों टायर फिट कर दिए हैं, देखो परला रह गया करना, उर्ला कर दिया है, परले के और बोट टाइट करके फिर दिखाते हैं आपको लुक कैसी आती है। देखो उर्ला कर दिया, परला हो रहा है। इसका कुछ का ला उड़ने जैक का कुछ का लगा वो तो सब बना लेंगे और भी कर जाएगा अभी और थोड़ा लो भाई इसके बोल्ट बैठ गए, परले के टाइट करने लग रहे, देखो आधा रटंग ये भी कम में फ्लाइट में जनरेटर में मार
लो भाई भीतर ट्रैक्टर तैयार होने लग रहा, बाहर थोड़ी भाई ट्राई ले रहा ओलैंड की। भीतर भाई टायर डलने लग रहे अपने सिस्टम में, और भाई थोड़ी ट्राई ले रहा ओलैंड की। चला के देख रहा भाई ऐसा दिख रहा है। शायद सिस्टम में टायर डलने के बाद इसके साथ टोजन भी पाया जा सकता है, वो देखते हैं क्या होगा। लो भाई टंकी भी फिट कर दिया, नट बेड लग रहे टंकी के, और ट्रैक्टर हो गया रेडी। की गाड़ी एक बार लो भाई ट्रैक्टर का काम हो गया सारा कंप्लीट, खाना खुना खा के। अब भाई इसके साथ देखते हैं क्या उत्पन्न होना है। रोहित जा लिया ड्राइविंग पे, आर पार का होगा जो भी होगा। आगे से लुक देखो क्या रही है। भाई टायर डलने के बाद पहली बार आगे चले रही है। करो पीछे से चेक करो लुक, पीछे से भी जबरदस्त हो गया, आगे से भी बम्बूवार आखिर ट्रैक्टर हो गया भाई। अब चल रहे इसको बाहर लेगा, बाहर भी पब्लिक फुल आई हुई है भाई यार। डिस्क ब्रेक लगेंगे तो मार बना नीचे, ऊपर भी स्पेस ठीक है। सिर्फ कैच चला भाई। भाई ट्रैक्टर पूरा आ रहा है, सफेद ऊपर मतलब है, इतना नहीं है जो कि पहला भाई डर रहे थे अगर भाई कभी ऊपर लगा छत में, तो टायर डलने के बाद ऊपर सफेद अच्छा रह गया। लो भाई इसको निकालते हैं बाहर, कुआड़ दिए खोल। हो रही भाई बाहर निकाल लिया भाई सिस्टम को। अब देखते हैं इसमें क्या करना है।